140, कोई ज्यादा नहीं है मां 140 छोटा साइज थोड़ी रहे भैया। 150 बेच लिए, 160 बेच लिए, 140 में भर ले पूरा टोकन। कुछ कम कर दे दो। अपने कम करे बेचने में जा रहे हैं, रख के फायदा है बताइए। ऐसे 120 वीडियो बना ले बात तो लोग कर दे बता। दिक्कत नहीं भैया, वायरल करो, अच्छा करो, हमारे पास वायरल से कोई फर्क पड़ेगा नहीं नहीं मतलब वायरल कर दो, अच्छा दिखता मछली। देखिए भैया, इससे मछली हम ले रहे हैं, आप लोग भी लीजिएगा। सस्ता मछली आपको ताजा है ना, अभी तुरंत का मछली देखिए, ताजा है। देखिए मछली ताजा है। 1 किलो दो हम ले रहे हैं, 1 किलो 10 रुपये मांग के ले रहे हैं, कोई गलत बात नहीं करे, मांग के लेने में लाभ नहीं है। 1 किलो ले लिए फाइनली गाइज। 140 रुपये किलो लगाया है, लेकिन ताजा अपना लोग